बच्चों, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हिंदी स्वर ओ। बच्चों, ये बताओ, क्या आपने कभी सुबह उठकर घास पर, पत्तों पर पानी की छोटी छोटी बूंदें देखी हैं? इन बूंदों को ओस कहते हैं। ओ से ओस। ओ से होती है ओस, ओ से होती है ओस, जिसको देखो है दोष। ओ से है ओस, घास पर गिरती है ओस, मोती सी दिखती है ओस। ओ से होती है ओस, ओ से होती है ओस। ओ से ओखली, ओ से ओढ़नी, ओ से ओले,